माता पिता ज़रूर इसे ध्यान से देखिए। नंबर 1, अपने बेटे या बेटी को चेतावनी दें कि वो किसी की गोद में न बैठे, चाहे वह कोई भी हो। नंबर 2 साल से बड़े बच्चों के सामने कभी भी अपने कपड़े न बदलें। नंबर 3, अपने बच्चे को किसी के घर अकेले न जाने दें। नंबर 4, समय समय पर अपने बच्चों की ब्राउजिंग हिस्ट्री चेक करते रहे। नंबर 5, कभी भी अपने बेटे या बेटी को मजाक में किसी की पत्नी या पति कहकर संबोधित ना होने दें। नंबर 6, जब भी बच्चे अपने दोस्तों के साथ बाहर जाते हैं तो पता करें कि वे किस तरह के खेल खेलते हैं। हे प्रभु, उसकी रातों रात किस्मत चमक जाए जो वीडियो को लाइक फॉलो करके कमेंट में माता दी लिख